अपने मित्रों, मेरे साथियों, स्वर्गीय भारतेंदु त्रिवेदी दीपक सनात करुणा शंकर शास्त्री यमौली फतेहपुर के सदा सदा के लिए अदृश्य एवं पंच तत्व में विलीन वेला के दुखद अवसर पर कुछ शब्द मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये शब्द आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने के पहले एक मैं वेद मंत्र पढूंगा। ओम त्र्यंबकम् यजामहे सुगन्धिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव वंदनान्मत्योर्मुक्षीयमावृतात्। हाँ, जैसा विधान है कि मंगलाचरण करने के बाद जो कार्य किया जाता है मंगलमय होता है। शीर्षक है इन पंक्तियों का बेटा। दो बेटी हैं, एक बेटा था, बिटियों में सबसे छोटा था, नैनों का मेरा तारा था, उसका ही एक सहारा था, बाबा का परम प्यारा था, मैंने अरमान संजोए थे, अपनी खुशियों में खोए थे, दीपक यह नाम रखाया था, वर्षों में इसको पाया था, सोनापन दूर भगाया था, बचपन में उसे खिलाया था, तुतली बातें बुलवाया था, मुखबाणी सुन हर्षाया था, अंगुली देकर टहलाया था, मेरे घर में जब आया था खुशियों का समय सुहाया था। धीरे धीरे जब बड़ा हुआ, शादी का कार्य पूर्ण हुआ, शादी के गेरा मास गए, तब छोड़ जगत को चले गए, भगवान का प्यारा हुआ। अहो घर आंगन सूना लगता है, अप्रैल 8 जब आती है, दुख मेरा दुगुना करती है, दुखों का एक पहाड़ गिरा, तब गया उसी में सही निरा, माँ रोती थी मैं रोता था, सब कोई कुछ समझाता था, पर समझ न मेरे आता था, मुझको कुछ नहीं सुहाता था, जब घर आई थी पुत्र वधु, खुशियों का नहीं ठिकाना था, पर लिखा भाग्य में कुछ दूजा, आगे तो दुख को पाना था, पर नहीं जानता था सच में प्यारे को अभी गंवाना था, कैसे मैं भूलूं दीपक को, जो मेरे घर में आया था, वो सदा याद में रहता है, दिल में धड़कन को करता है। दो बेटी हैं, एक बेटा था, बेटियों में सबसे छोटा था। फिर और पंक्तियां हैं। छोड़ चले संसार को, नहीं विचार कुछ कीन, अब तो मैं हूँ हो गया दीपक पुत्र विहीन। अब तो मैं हूँ हो गया दीपक पुत्र विहीन। इन पंक्तियों के साथ में कुछ पंक्तियाँ और आपके समक्ष निवेदित करता हूँ। जब पुत्र का वियोग होता है तो उस स्थिति में कुछ सूझता नहीं, कुछ समझ में नहीं आता है, तो और भी पंक्तियाँ मैंने लिखी थी, उस समय मेरा दिमाग काम कर नहीं रहा था। 8 अप्रैल 1995 दिन शनिवार को चैत्र शुक्ल अष्टमी को इस असार संसार से चला गया। हाँ, अब इसके बाद में प्रिय मित्रों, मेरे चैनल वर्ल्ड 88 को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और अपने भाव को अवश्य व्यक्त करें। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, जय विज्ञान।